हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूँ पूजा। स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल पूजा आइडियाज़ में। मैं आज ऐसा टिप्स आपको बताने वाली हूँ जो इस महामारी में 100% लाभकारी होने वाला है। सर्दी खांसी बुखार में इसका सेवन करें, बहुत ही लाभ मिलेगा आपको और सबको मिलेगा। तो आशा करती हूँ कि आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए मैं बताती हूँ इसके लिए हम क्या क्या चीज़ें लेंगे। ये देखिए, ये लिया है मैंने गुड़िच। इसे हम गांव में गुड़िच बोलते हैं, जिसे हिंदी में गिलोय कहते हैं, जो हर गांव में आसानी से मिल जाता है। यह है नीम का छाल। ये देखिए, नीम का जो ऊपर का सूखा हुआ होता है उसको हटा के इसको काट के हम निकालेंगे, इसको मैंने निकाल के रखा है। और 1 चम्मच नमक। ये देखिए, 1 चम्मच काला मिर्च है जिसका मैंने पाउडर बनाया है। ये है अदरक, पानी के हिसाब से डालेंगे। 2 चम्मच चीनी और थोड़ा सा चाय पत्ती लेंगे। इसमें ज़्यादा चाय पत्ती नहीं यूज करना है। अब हम सारे सामग्री को एक साथ पानी में डालेंगे। चलिए मैं बताती हूँ आपको। इसके लिए मैंने डाला है 1 लोटा पानी, जो भी सामग्री बताया उसके लिए। अब हम सबको एक साथ पानी में डालेंगे। एक गुड़ुच था, ये नीम, ये हमारा मरीच हो गया, ये नमक, ये अदरक, ये है चीनी और ये है चाय पत्ती। अब इसके लिए हम 10 मिनट तेज़ आंच पे रखेंगे इसको। 10 मिनट तेज़ आंच पे रखेंगे गरम होने तक। अब इसको हम 10 मिनट गरम कर लेते हैं। इसके बाद हम इसको 1 घंटा धीमी आंच पे ऐसे उबालेंगे। ये देखिए, मैंने उबाल लिया है। ये देखिए, हाफ हो गया है। अगर हम 4 गिलास पानी रखेंगे तो उसको उबाल के 2 गिलास कर लेंगे। और ये देखिए, ये सब का कलर भी चेंज हो गया है। देखिए कितना मोटा काढ़ा तैयार है। अब इसे हम छन्नी से छान लेंगे। ये देखिए, अब इसको छान के हम ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद इसका सेवन हम दिन में 2 से 3 बार करेंगे। 2 या 3 चम्मच, ज़्यादा नहीं, क्योंकि बहुत ही कड़वा होता है। और इसका सेवन आप भी ज़रूर करें, बहुत ही फ़ायदेमंद है। इस टाइम जो सर्दी खांसी का सीज़न है उसके लिए लाभकारी होगा। और कैसा लगा मेरा वीडियो मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके। ओके, बाय फ्रेंड्स।